एवं आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी 13 तारिख उत्तर ओडिशा प्रबल वर्षा संभावना। दक्षिण झारखंड एवं यार पार्श्ववर्ती अंचल एक घूर्णिबलय सक्रिय रही फलस्वरूप राज्य में मौसुमी वायु सक्रिय रही। तेज केउं जिला को सतर्क सूचना जारी कर संपूर्ण अपडेट जाना किंतु ता पूर्व वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु। चलतु डेरी नक खबर पर नजर पकाइबा। भुवनेश्वर पानीपाग विज्ञान केन्द्र पूर्वानुमान आसंता 13 तारिख बेलू आसूची आउ एक बड़ वर्षा। 13 रु 3 दिन धरी उत्तर ओडिशार विभिन्न अंचल तुआ को तुआ प्रबल वर्षा हो पारे। एथिपाई सतर्क रहिबा पानीपाग केन्द्र पक्षर येलो वार्निंग जारी करा जायछि। आसंता 24 घंटा मध्य सुंदरगढ़ एवं झारसुगुड़ा जिले में 1 ରୁ 2ଟି अंचल प्रबल वर्षा संभावना रही। सुंदरगढ़ एवं झारसुगुड़ा जिला को पानीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी करा जायतिबा बेले सतर्क रहिबाकू एसआरसी सत्यव्रत साहू संपृक्त जिलापाल को निर्देश देइछन्ति। बासिया तिला पानीपाग विभाग लाटेस्ट अपडेट आगु पानीपाग विभाग सटीक सूचना जानापी आम चैनल सहित जड़े रहतु। चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखरे थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखंतु जहाद्वारा जेपी भी जेकोसी लाटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज आपण माने आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम देखिपारे।